बाबूजी क्या हो गया बेटे? अरे इसकी तबीयत बहुत ज्यादा खराब है। अच्छा, ऐसे 10-12 बार तो दवाई दिलवा दी डॉक्टर पे, इसकी तबीयत सही ना हो रही है। अभी देख क्या तो सही होती है। अरे बाबूजी मेरी तबीयत खराब ना, तबीयत तो उसकी खराब है। तो पकड़ है कहा गया बे? ओवर साला ऊपर है, चलो पकड़ो। साला हमको भी गिरवा दिया, साला हमको भी चोट लगवा दिया। देखो वो मुंह पड़ा साला समाधि पे। ओवर साला कहा गया बे? देखो पेड़ में, वो पेड़ में, चलो पकड़। अरे बाबूजी से कैसे उतारे पेड़ पे से अब? कोई बात ना बेटे, तेरे बस की बात ना मेरे बस की बात है। ऐसे कोई बाबा पे दिखाएंगे जो इसे सही कर दे। मैंने दे चल रहे हैं।